नमस्कार मित्रों। ये मेरा एमआई का फ़ोन है। दरअसल एमआई के फ़ोन में एक प्रॉब्लम आती है कि जब भी हम स्क्रीन रिकॉर्डर शुरू करते हैं और फिर क्या दिक्कत हो जाती है कि मतलब उसमें वॉइस आना ही बंद हो जाती है। तो ऐसा हमें लगता है कि हमारे फ़ोन में कुछ कमी है, लेकिन मित्रों ऐसा नहीं है। इसे सही किया जा सकता है। देखिए कैसे, यहाँ पर देखिए मैंने ये ओपन कर लिया। अब इसे स्क्रीन रिकॉर्डर को ओपन करेंगे। हमारे पास सब कुछ घटाया बढ़ाया जा सकता है, जैसे रेजोल्यूशन है, वीडियो क्वालिटी है, ओरिएंटेशन है, सब कुछ बढ़ाया घटाया जा सकता है। ठीक, अब हमारी प्रॉब्लम है साउंड प्रॉब्लम। तो हम सबसे पहले साउंड सोर्स को क्लिक करेंगे। देखिए अभी ये क्लिक नहीं हो रहा है। क्लिक इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हम अभी इसी से ही रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसके लिए मैंने एक इसी साउंड सोर्स के बाद क्या आता है, इसके लिए एक जो क्या होता है स्क्रीनशॉट लेके मैंने रखा है, वो आपको दिखाऊंगा। देखिए गैलरी में जा रहे हैं। देखिए ये स्क्रीनशॉट है, मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा था पहले से। तो देखिए साउंड सोर्स को जब हम ओपन करेंगे तो तीन आएंगे हमारे ऑप्शन में, म्यूट, माइक और सिस्टम साउंड। तो हमें माइक को क्लिक करना है। माइक को जैसे ही हम क्लिक करेंगे तैसे ही हमारी ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमें मिल जाएगा। ठीक है, उम्मीद है मित्रों आपको सहायता हो गई होगी और हो सकता है कि आपने काम कर लिया होगा। धन्यवाद।